हेलो गाइस, हमें बाइक ग्रो में आपका स्वागत है। तो गाइस, आज हम ये टाइमिंग चेन के बारे में आपको बताएंगे कि कब क्या दिक्कत होती है। तो फ्रेंड्स, ये उस रोड का नट आता है। आप देख सकते हो कितनी छोटी थ्रेड है इसकी, मतलब कि 4 चूड़ी है इसके अंदर। तो फ्रेंड्स, आप ये गलती कभी मत करना। कई बार क्या हो जाता है कि फ्री हो जाता है नट ज़्यादा टाइट करने पर, और मैकेनिक ये वाला नट लगा देते हैं। आप देख सकते हो इसकी साइज़ बड़ी है और चूड़ियाँ भी ज़्यादा है। तो ये वाला नट हम पुश रोड पर नीचे लगा देते हैं, तो यहाँ से हमारी टाइमिंग चेन फुल टाइट हो जाती है। और ये जो ऑयल पंप की गिरारी है, आप देख सकते हो इसके एक भी दांते नहीं हैं। ये बिल्कुल फ्री हो जाती है इस तरीके से, क्योंकि टाइमिंग चेन टाइट हो जाती है, बिल्कुल टाइट। और ये इसके एलुमिनियम की गिरारी आती है, और ये इस पर ज़्यादा टाइट होने की वजह से फोर्स ज़्यादा लगता है और इसके दांते फ्री हो जाते हैं। आप देख सकते हो ये न्यू इंजन की कंडीशन है, न्यू इंजन बनाया हुआ है। लेकिन इसमें क्या है कि ये पुश रोड का जो नट आता है, बोल्ट आता है, वो ज़्यादा बड़ा लगा दिया, जिसकी वजह से हमारी ऑयल पंप की गिरारी फ्री हो गई है और बाइक के हेड में ऑयल नहीं जा रहा था, जिसकी वजह से टाइमिंग चेन और टेपिट की आवाज़ आ रही थी। तो इसको खोल के देखा गया तो ये नुकसान हो रखा है, तो आप इसका ध्यान रखें। तो गाइस, आप इसका ध्यान रखें। आप देख सकते हो ये वाले ऑयल पंप के दांते आते हैं, इसमें देखना आप, बिल्कुल कंडीशन सही है दांतों की। लेकिन ये जब टाइमिंग चेन ज़्यादा टाइट होने की वजह से ये दांते बिल्कुल फ्री हो जाते हैं, क्योंकि ये ज़्यादा फोर्स पड़ती है टाइमिंग चेन की और इस पर रगड़ करके चलती है टाइमिंग, जिसकी वजह से दांते ख़राब हो जाते हैं। तो इसका ध्यान रखिए। ये वाला नट अगर आपको फ्री हो जाए तो आप लेथ मशीन के पास जाके, लेथ वाले के पास इसकी चूड़ियाँ बनवाएं, नया बुश ठकवाएं, या इसमें एलुमिनियम की वेल्डिंग करवा के फिर नई चूड़ियाँ बनाएं। इसका ध्यान रखें। तो गाइस, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।